दादाजी ये लो आपके लिए आम का ठंडा जूस मैंने और पापा ने मिलके बनाया है। आओ बोलू बेटा दो। तुम जाओ बेटा, अब दादाजी काम करेंगे। नहीं पापा, मैं भी उनकी मदद करूंगा काम में। मैंने कहा ना तुम जाओ पापा, मैं आपकी मदद कर देता हूँ, तुम बैठ के आराम करो। अरे यार दोस्तों, मुझे पापा की और दादाजी की मदद करनी होगी। अरे यहाँ मुझे एक आइडिया आया है, मैं इस बांस से कुछ गिलास बना लेता हूँ जिसमें मैं कुछ खाने का बनाऊंगा। हाँ चलो अब इन्हें अच्छे से धुल लेता हूँ। सुनो पापा, दिन बहुत हो गया है, हमें घर चलना चाहिए। अब मैं अब इन चावल में दाल और कुछ मसाले मिला लेता हूँ, जिसके बाद मैं ऐसा बनाने वाला हूँ जो आप। हाँ दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में गुड लिख देना। तो अब मैं इन्हें भर के रख देता हूँ। तो पहुँच गए हम घर पे। देखो मैंने क्या बनाया है। अरे वाह बोलू, इसमें क्या है? पहले आप इसे खा के तो देखो पापा जी।